अस्सलाम वालेकुम जी। रहीम यार खान में कुकिंग ऑयल का ट्रक जो है एक वैगन के साथ टकराया, जिसके नतीजे में वैगन की साइड जो थी वो इस ट्रक के कुकिंग ऑयल के एक कॉर्नर पर लगी, जिसकी वजह से इसका टैंकर लीक होने लग गया। और ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि वहाँ की जो आवाम है लुटेरों की तरह अपने घर से देगचे और पतीले, वाटर कूलर, ग्लास, शॉपर, जो जिसके हाथ में जो चीज़ लग रही है वो लोग आए और यहाँ से वो तमाम चीज़ें लेकर जा रहे हैं। और ये जो वाकया है ये पेश आया है ज़ाहिर पीर के मुकाम पर। ज़ाहिर पीर का जो मुकाम है ये रहीम यार खान के बिल्कुल करीब है, मेन हाईवे पर। और ये वही जगह है जहाँ पर 2017 जून में चांद रात पर एक ट्रक जो है ऑयल का उल्टा था। मतलब इसी शहर में ये दूसरा कुकिंग ऑयल का जो ऑयल टैंकर है ये लीक हुआ है। और लोगों ने अपना वो पुराना वाकया भी जो है उसको भुलाया नहीं, जिसमें तकरीबन 200 के करीब जाने जो है वो चली गई थी। हुआ कुछ यूं था, आपकी याद दहानी के लिए बता दूं कि वो कंटेनर जो था एक ट्रॉली से टकराने लगा था, उसको बचाते बचाते उसका टायर ब्रस्ट हुआ, वो उलट गया। लोग वहां पर पहुंचे और उस डीजल और ऑयल को जो है इकट्ठा कर रहे थे, जिसकी वजह से 200 के करीब अमवात हुई। किसी ने वहां पर सिगरेट लगाया और पूरे जो वहां पर जो एरिया था वहां पर एक पेट्रोल बम की सूरत में आग लगी और लोग झुलस कर जो है वो मर गए। और वो जो पेट्रोल था वो फसलों के अंदर एक नदी की सूरत में बह रहा था। जहां जहां पर उसको रास्ता मिला वो पेट्रोल जाता रहा और वहां वहां आग लगती गई और लोगों की जो है इतनी बड़ी तादाद में हलाकतें हुई। अब यही वो भावलपुर डिवीजन वही शहर है, लेकिन मुकाम जो है वो ज़ाहिर पीर का है, जहां पर ये तमाम लोग कूलर, देगचे और मतलब शॉपर और ड्रम जो जो उनके हाथ में आया वो आ रहे हैं। और कुछ लोग जो है गुर्बत की वजह से वो जो सड़क है, सड़क पर गिरा हुआ जो ऑयल है उसको भी गिलासों की मदद से उठाकर अपने वाटर कूलर्स में डाल रहे हैं, शॉपर्स में डाल रहे हैं। और इस चीज़ का भी एहसास नहीं कर रहे ये कुकिंग ऑयल है। और सड़क पर ऑलरेडी डीजल जो है या गाड़ियों का जो पेट्रोल है वो ऑलरेडी पड़ा होता है, वो उसमें मिक्सअप हुआ हुआ है। और इसको जब ये खाने में इस्तेमाल करेंगे तो ये उनके लिए मजीद नुकसानदेह साबित हो सकता है। बहुत ज़्यादा कार्बन होती है लोगों को, जिसकी वजह से कैंसर में वो मुब्तला हो सकते हैं। मतलब अब मेरे माइंड में ये चीज़ आती है कि ये जो टैंकर था ये एनएलसी नेशनल लॉजिस्टिक सेल का था, जो कि एक सामने से वैगन आ रही थी उसके साथ ये टकरा रहा था। तो इसने जो ड्राइवर ने हल्का सा कट लगाया तो बड़े हादसे से तो बच गए, लेकिन वो जो वैगन का एक हिस्सा था वो इस ऑयल टैंकर के एक साइड पर लगा और सुराख हो गया और वहां से लीकेज होना शुरू हो गई। अब ये भी खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि आपने देखा है कि ये जो कुकिंग ऑयल होता है ये भी फ्लेमेबल होता है। मतलब इसको शोला पकड़ सकते हैं, इसको आग पकड़ सकती है। आपने अपने घरों में देखा होगा, हमारी माएँ बहनें जब किचन में काम कर रही होती हैं तो बाज़-औक़ात फ्राइंग पैन में कोई भी चीज़ आप गर्म करते हैं तो जब ऑयल एक खास हद से ज़्यादा हीटअप हो जाए तो बर्तन के अंदर ही आग लग जाती है, पैंदे में आग लग जाती है। वो जो आग है वो एक्चुअली फ्लेमेबल कुकिंग ऑयल होता है, वो उसको लगती है। अब ये इतनी बड़ी तादाद में हज़ारों लीटर इसके अंदर जो है कुकिंग ऑयल मौजूद है, टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता है, गर्मी इतनी ज़्यादा है और सड़कें भी गर्म होती हैं और जो इंजन होते हैं गाड़ियों के उनकी हीट भी ट्रांजिट होती है सड़कों में, जिसकी वजह से ये जो लोग यहाँ पर वो तमाम का तमाम कुकिंग ऑयल समेटने की, लूटने की कोशिश कर रहे हैं। और इनको ये भी एहसास नहीं है कि जिस तरीके से 2017 में वाकया पेश आया था इन लोगों के साथ खुदा ना खास्ता वो पेश आ सकता था। तो मैं ये समझता हूं कि मोटरवे पुलिस की ये जिम्मेदारी बनती है कि जितने भी नेशनल हाईवेज हैं, मोटरवेज हैं, वहां पर बाकायदा तौर पर इसके लिए एक कैंपेन चलाई जाए कि जहां जहां आबादी है वहां पर साइन बोर्ड, बैनर्स या मोटरवे पुलिस को चाहिए इसके लिए प्रॉपर प्रमोशंस करें और मुख्तलिफ लोगों को जो है वो इस बात के बारे में आगाह करें कि अगर कोई ऑयल टैंकर वहां पर उलट जाता है तो आपने उसको लूटने के लिए अपनी जान को नहीं लुटाना, बल्कि उस एरिया से दूर रहना है जब तक पुलिस नहीं आती। रेस्क्यू 1122 के जो हमारे रेस्क्यू के इदारे हैं वो नहीं आते, वो उस इलाके को कॉर्डन ऑफ नहीं करते। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, अगर किसी जगह पर कोको कोला का ट्रक जो है या गाड़ी जो है उसका टायर ब्रस्ट हो जाए तो लोग, फैसलाबाद वाले वाकये में आपने देखा कि तमाम की तमाम बोतल्स जो है उठा के अपने घरों में लेकर चल दी है, लूटने की कोशिश की। मतलब इखलाकी तौर पर हम ये कहते हैं कि जैसी अवाम वैसे हुक्मरान। हमारे हुक्मरान भी लूट रहे हैं दोनों हाथों से,
रियासत पाकिस्तान को, तो हम ये समझते हैं कि हम पर मुसल्लत ये हुक्मरान इसीलिए होते हैं क्योंकि जो हमारी आवाम है वो भी कहीं ना कहीं लुटेरी है। अब एजुकेशन की यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन अगर इन लोगों को एजुकेशन दे दी गई तो फिर तो शऊर आ जाएगा, और जब शऊर आएगा तो फिर अल्टीमेटली ये जो फ्यूडलिस्ट हैं, जागीरदार हैं, उनका काम खराब होगा। तो वो लोग चाहते ही नहीं है इन लोगों को तालीम दें, इन लोगों को किसी किस्म का कुछ शऊर आए। और कसूर इन लोगों का नहीं है, ये कसूर फिर हुक्मरानों का ही है। मतलब वो गुर्बत के मारे कौन बेचारा 500 रुपए लीटर या केजी जो है कुकिंग ऑयल लेगा। उनके लिए तो गनीमत है कि माले मुफ्त दिले बेरहम, और उन्होंने लूटना ही लूटना है। तो यकीन करें, मैं ये कहता हूं कि हुक्मरानों पर भी तनकीद होनी चाहिए, लेकिन हमारी जो आवाम है ना वो भी कहीं ना कहीं वैसी है, और यही वजह है कि जैसी आवाम है वैसे हुक्मरान है। और ये तमाम का तमाम मामला है जो कि आपके सामने। आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि इसके तदारुक के लिए पुलिस को क्या करना चाहिए, मोटरवे पुलिस को क्या करना चाहिए। अब कहा यह जा रहा है एक और जो कंटेनर है वो वहां पर भेज दिया गया है, और इसका तमाम का तमाम जो कुकिंग ऑयल है उसको उसके अंदर शिफ्ट किया जाएगा। वो कैसे किया जाएगा, और जब तक वहां गर्मी है, ये खड़ा हुआ है, और लोग जो है कहाँ बाज आते हैं सैकड़ों की तादाद में जब लूटने की सूरत में आ जाते हैं, तो किसी की भी जान जा सकती है। तो हुकूमत को और खास तौर पर मोटरवे पुलिस को इस पर सख्त एक्शन और कैंपेन की जरूरत है। थैंक यू।